الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد اللهم صل وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد قال الحق سبحانه في كتاب المجيد بسم الله الرحمن الرحيم لقد قال لكم في رسول الله أسوة حسنة عبادت میں مزید اضافہ کر لیں صلوات سارے صاحبان مولا اللہ وسلم اللهم صل اس جلیلۃ القدر صفِ عزا پہ اللہ ہم سب کی حاضری عبادت میں شمار فرمائے. مومنین جب مجلس عزا میں بیٹھتے ہیں تو کوئی نہ کوئی دعا ذہن میں ہوتی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں آل محمد سے بڑا واسطہ بھی کوئی نہیں اور وسیلہ بھی کوئی. آل نبی کا صدقہ اللہ آپ سب عزاداروں کی ذہنی قلبی دعائیں قبول فرمائے. بانیان مجلس کے اور سب آپ عبداروں کے اللہ رزق میں مزید برکت عطا فرمائے. ملکی حالات آپ کے سامنے ہیں, دعا فرمائے اللہ ہمارے اس خطے پہ رحم فرمائے. اور سب سے بڑی دعا کیجئے ولی جل امر ولی جل افسر مولا کے ظہور پاک میں میرا اللہ اب تاجیل فرما دے. لمبی زحمت نہیں ہے, عدل میرے بھائی موجود ہیں, ان کی مہربانی ہے, وہ پہلے سے موجود تھے, مالک نے اجر دے. آپ کو زحمت صرف یہ ہے کہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک صلوات ہے لیکن سارے صاحبان بلند آواز اللہم صل. اجازت ہے جی میں بات کروں؟ دیکھیں عدیل آپ کا تو علاقہ ہے, مچھیانہ میں میری پہلی حاضری ہے. ماشاءاللہ بڑا مثالی سا مجھے گاؤں لگا ہے لیکن مجھے یہ نہیں پتا کہ اس پنڈ میں مذہب کتنے ہیں. پہلی دفعہ آیا ہوں نا, لیکن کنفرم مجھے اتنا ہے کہ پنڈ مسلمانوں کا ہے. اور پنجاب کے کلچر کے مطابق میں بانیان کا حیدر کا صرف مہمان نہیں ہوں, پنچیتی کلچر کے مطابق میں پورے پنڈ کا مہمان. مہمان ہونے کی حیثیت سے, اولاد رسول ہونے کی حیثیت سے مسلمانوں کے اس پنڈ میں مچھیانہ میں کیمرے کے سامنے اطلاع دے رہا ہوں کہ یہ شیعوں کی مجلس نہیں ہو رہی, محمد کے بیٹوں کا ذکر ہو رہا ہے. مسلمانوں زندگی کا اعتبار کوئی نہیں. یار کتنا عجیب لگتا ہے کہ تمہارے گلی محلہ میں, تمہارے پنڈ میں تمہارے نبی کے بیٹوں کے ذکر کی محفل ہو رہی ہو اور تو شیعوں کی مجلس کہہ کے گلی بدل جاتا ہے. مہربانی سے بندے کہتے ہیں جی سید صاحب جب ہم شیعہ نہیں ہیں تو مجلس میں کیوں آئیں؟ یہی تو میں سمجھاتا پھر رہا ہوں. آپ شیعہ نہیں ہیں نا, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ جس مذہب پہ ہیں اسی پہ رہیں. اے اپنے مذہبوں میں رہتے ہوئے بھی حسین ابن علی کے ذکر میں آ جایا کرو, حسین کا تعلق مذہب سے نہیں غیرت سے ہے. کیا کہنے, کیا کہنے آپ جی کے سر.
सारे जवाब देंगे। बहुत शुक्रिया। ओ बिस्मिल्लाह सरकार, आप जिए, आप जिंदा। मेरी तरफ देखें, मैं लंबी जहमत नहीं देना चाह रहा हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ। देखें ये शिया अहले सुन्नत बड़ा माशाल्लाह नूरानी रूहानी चेहरे बैठे में, मुतदयन मजमा बाखबर पंचायती चेहरे भी मुझे महसूस हो रहे हैं। ये शिया, ये अहले सुन्नत अहले हदीस, बरेलवी देवबंदी मुकल्लद गैर मुकल्लद, आगे इनकी ब्रांचें, ये सारे मजहब मुसलमानों के मजहब हैं। मेरा ख्याल है चार बंदियां बेशक थे, दो बंदियां ने इंज किया है। और गलत फहमियाँ पहले ही बहुत है, ऊपर से आप चुप कर जाते हो। मैं क्या कह रहा हूँ कि ये सारे मजहब मुसलमानों के, मेरी ताईद करो यार। और जो कलमा हुसैन के नाने का पढ़ के अकीदा रखता हो कि हमारे नबी के बाद भी नबी कोई नहीं और हमारे नबी जैसा भी नबी कोई नहीं। हाँ, मेहरबानी सर। लिहाजा उसका मसल कोई भी हो, फिरका कोई भी हो। अच्छा, वक्त क्योंकि ज्यादा नहीं, मैं आपका लेना चाह रहा, ये जो फिरके मजहब है ना, ये बिल्कुल मेरी सोच के मुताबिक ये मजहबों के नाम उसी तरह हैं जैसे बिरादरियों के नाम होते। इतने घर विरकों के हैं, इतने वड़ाचों के हैं, इतने गोंदल हैं, इतने गुज्जर हैं, इतने राने हैं, जे को रह जाते मुआफ करे आज। कुछ बंदे उड़ीक के चने, भाई साडा ना आएगा तो सुबह न लगकर। और जैसे ये बिरादरियों के नाम होते हैं ना, अल्लाह कुरान में कह रहा है, मैं अफसाना कहानी आपके सामने थोड़ी पढ़ रहा हूँ, अल्लाह कुरान में कह रहे वजालनाकुम शौबम व कबाइला लितआरफू। अल्लाह फरमाता है ये कबीले बिरादरियाँ हमने इसलिए बनाए ताकि पहचान होती रहे। ये बिरादरियाँ, अल्लाह करे आप ध्यान दे जाएं, ये बिरादरियाँ हमने इसलिए बनाई ताकि पहचाने जाएं। तो मेरा ख्याल है फिर जिस बिरादरी में अल्लाह पैदा कर दे बंदे को, अल्लाह की तकसीम पे राजी रहना। सारे लुत्फ ना भी लो तो खैर, चलो कहीं तक तो मेरा पैगाम जाएगा। और बड़ा अल्लाह जहां पैदा कर दे, अल्लाह से वहीं पे रहने की इज्जत की दुआ मांगो, रिज्क अल्लाह से मांगो। अल्लाह ने रिज्क को बिरादरियों में लिखा है और रिज्क का ताल्लुक मेहनत से। अल्लाह जिस कबीले में पैदा कर दे अल्लाह की तकसीम पे राजी रहना सीखो। बड़ा ही अजीब लगता है, पिंड बंदा खान साहब होवे, लाहौर आखन काजमी साहब आ रहे हैं। मेहरबानी सर, परेशान तो नहीं हो रहे सरकार? बहुत शुक्रिया सर, आप जिए। लिहाजा मैं एक बातों से बातें निकलती हैं, बात आगे बढ़ रही है, मैं बड़ी जल्दी जल्दी, मुझे बात रोकना है, अगले प्रोग्रामों तक भी जाना होता है। आज को गली ऐसी नहीं जहाँ सरकार की सफ ना हो, को पिंड ऐसा नहीं है। मैं समझाता फिर रहा हूँ, ये शिया सुन्नी वहाबी जो ये नाम है ना, ये बिरादरियों की तरह नाम, जट्टां दे इतने घर, राजपूतों दे उसी तरह बंदे कहते हैं इस पिंड जी, इतने घर शियों के, इतने अहले सुन्नत के, इतने बरेलवी, इतने अहले हदीस, इतने देवबंदी, और बिरादरियों की तरह ये मजहबी पहचान के नाम है। वगरना करबला वाली कुर्बानी के बाद तेरे नबी का बेटा दुनिया को मनवा गया है कि मजहब अब दो ही चलेंगे, या हुसैन वाले या यजीद वाले। क्या कहना है, क्या कहना है? मेहरबानी सर जी, या अली या अली, मेहरबानी बाबा, बहुत शुक्रिया। अली जनबली, जवाब दे लिया करें, सारे जवाब दे लिए, या अली, मेहरबानी बाबा, आप जिंदा हो सलामत रहें। मैंने क्या कहा कि करबला के बाद अब मसलक दो ही चलने, या यजीद वाले या मुझे। मेरा बेसिकली ताल्लुक गुजरांवाला से है, गुजरांवाला क्योंकि अल्लाह वालों का शहर है। वो जानते बंदे दा नाम ही पता होवे ना फिर भी आखन गे अल्लाह वाले, गल सुने अज।
ओ यार मौसम अपनी जगह गर्मी शर्मी तो है, दरन बारीकियों का लुत्फ आप लिया करें, ध्यान यानी सिर्फ अल्लाह फकत अल्लाह। एक साहब मुझे याद है अरसा पहले जब मेरी मजालिस की अदील शुरुआत थी ना, तो ये इत्तेफाक से ज़िया मार्शल्ला वाले ही मौसम की वो बातें थी। तो एक साहब मुझे कहने लगे रियाज रिजवी साहब सुने आप शिया मजालिस से खिताब करते, और क्योंकि मैं निका होता भी ना को विड तो मौलवी नहीं सा लगता, क्योंकि मौलवी तो हमारे मुआशरे में समझते ही उन्होंने जेड़ा कुर्सी जे पूरा ना हमने मेरे पहले पीर साहब गए वो बिस्मिल्लाह क्या कहना तशरीफ रखो आपके क्या कहने। और सारे फिरकियां जी मौलवी उन्होंने ही समझिया जाता है जेड़ा कुर्सी जे पूरा। वो हैरान होकर मुझे कहने लगा रियाज रिजवी साहब आप हैं, मैंने कहा जी आप सुने मजलसों से खिताब करते हैं, मैंने कहा ये भी आपने सही सुना। कहने लगा आपके मजहब में को बंदे दो चार आपकी बात भी मानते हैं या नहीं, मैंने कहा जी इत्तेफाक ऐसे कि कभी तजुर्बा किया नहीं। कहने लगा फिर भी, मैंने कहा जी आप कहना क्या चाह रहे, अब जरा सुनिएगा अंदर की प्रॉब्लम्स। कहने लगे जी आप अपनी कौम के जज्बाती बच्चों को मना करें कि वो यजीद पे लानत ना करें। मेरी आवाज आप तक पहुंच रही, गले शले पे असर है लेकिन उम्मीद आप महसूस नहीं करें, मेहरबानी से फरमाने लगे कि अपनी कौम के जज्बाती बच्चों को यानी उनकी सोच के मुताबिक जो बंदा यजीद पे लानत करता है ना उसके पास दलील नहीं होती, सिर्फ जज्बाती होते। वक्त नहीं है ना तशरीह कर नहीं सकते। फरमान लगे कि आप अपनी, मैंने कहा क़िबला मैं अपने मातमी बच्चों को रोक दूंगा कि बेटा यजीद पे लानत ना करें, लेकिन मैं क्या क़िबला वो बच्चे सोचेंगे सही बेशौरी चंगे भले सन। और मेरे ख्याल आप तवज्जो फरमा रहे हैं क्या, मैंने कहा बच्चे सोचेंगे सही कि ये रिजवी साहब नु की होगे, वो बच्चे इसलिए सोचेंगे क्योंकि आजकल मौलवी जिस मजहब में होते हैं ना उस मजहब पे नहीं होते। वजाहत मैंने नहीं करनी, कुछ आप भी समझ लिया करो मेहरबानी सर। मैंने कहा क़िबला मेहरबानी, मैंने कहा क़िबला कुछ दलील इतनी वजनी दो, दलील इतनी मजबूत दो कि मैं अपने मातमी बच्चों को दलील से चुप कराऊं। ओए हो कि भाई जी अल्लाह खुश रख दलील मौलवी और आखिर कर दे। कहने लगे लानत यजीद पे इसलिए नहीं करनी चाहिए कि हो सकता है इमाम हुसैन यजीद को अपना कत्ल माफ़ कर। मैंने कहा जी आपके फिक्रे से लग रहा है कि अभी तक कत्ल मुआफ किया नहीं। कुछ बंदे मुझे हैरान होके देखे जा रहे, और यार किसी पिंड में पहली दफे आना कोई जुर्म होता है? कुछ बंदे होने जिन्हें आखना जब तुमको वाकिफ जाकर आएगा फिर सुभान अल्लाह कर ले, इतिशाह आई पहली बारी। और मैं वक्त की मौजूद बातें करने का दी, रूटीन के वाकयात कौन से हैं जो आपने किताबों में नहीं पढ़े या आपने मजलसों में नहीं सुने? आले नबी के जिक्र में मुसलसल आप इतना बैठते हैं कि जब आपका बच्चा भी किसी मुसलमान बंदे से बात करे ना उन मुसलमानों को कहना पड़ता है शिया बच्चों को स्पेशल ट्रेनिंग देते। और ट्रेनिंग श्रेनिंग हम कोई नहीं देते, ना हमारी कोई स्पेशल अकेडमियाँ हैं ना हमारी दरसगाहें हैं। तू भी अगर ईसाइयों से बहस करना चाहता है अपने बच्चों को मजलसों में आने की इजाज़त दे। हमने कुछ दरवाजे पे बंदे खड़े किए भी होते हैं कि मजलिस में वो ही बैठ सकता है जो पहले चार हाथ मातम के मार के दिखाए। तेरे मजहब में मातम जायज नहीं है, चलो मातम जब तक समझ नहीं आती तब तक ना करो, लेकिन जिक्र तो हर फिका में जायज है, जिक्र तो हर मसलक में जायज है। कह लगे जी हो सकता है, मैंने कहा जी इसका मतलब है अभी तक कत्ल मुआफ इमाम किया नहीं। कह लगे नहीं आखिर जरा गहराई में आइएगा,
कह लगा आखिर हुसैन सखी का बेटा है। मैंने कहा शुक्र है बनू उमैया की वकालत करते करते आप मान गए हैं कि सखी कबीला कौन सा। क्या कहने क्या कहने, आप जिए। बहुत शुक्रिया सर। ओहो हो फरमा मुतवजे हैं जी आप। फरमाने लगे हो आखिर हुसैन सखी का बेटा। हो सकता है, इजाजत है मैं बात करूं भाई जी। जब उसने कुछ सात बारी आख्या ना, हो सकता है, हो सकता है, मौला माफ कर दे, हो सकता है, आए तशरीफ लाए, हो सकता है। अब बात काफी सारी गहरी है, पता नहीं दस बंदे लुत्फ लेते हो या सारा पिंडाल ही। जब उसको छह सात बारी आके ना, हो सकता है हुसैन अपना कत्ल ही माफ कर दे। मैंने कहा किबला फिर भी आप हमें एहतियातन लानत करने दे। मैंने पहले ही कहा था कि सारे बंदे तवज्जो नहीं ना फरमा रहे होते। मैंने कहा जी फिर भी आप हमें, बस इसी बारीकी का लुत्फ था, मैंने कहा जी आप हमें एहतियातन, इस एहतियातन का ही मजा है, आप हमें एहतियातन। होए होए होए, उसका तो ब्लड प्रेशर हाई हो गया। वो कहने लगे आप कैसे लोग हो, आपको मसले की नजाकत का पता नहीं है, आपको मामले की हसासियत का पता नहीं है, आप कह रहे एहतियातन लानत करने। हम समझते थे अनपढ़ शिया लानत करते हैं। मैं कल्ला ही स्वाद ले रहे हैं, लेकिन आप पढ़े लिखे मौलाना होके भी आप यही कह रहे हैं कि आप हमें एहतियातन लानत करने दे। किबला सैयद साहब मसले की हसासियत को समझे, आपको अंदाजा है आप क्या कह रहे हैं। अगर कल कयामत में हुसैन ने यजीद को अपना कत्ल माफ कर दिया, मैंने कहा जरा सिलो। मैंने कहा इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हमें एहतियातन लानत करने दे। ओए हुसैन यजीद को अपना कत्ल माफ कर देगा और यजीद हमें छोटी सी लानत ही माफ नहीं करेगा। क्या कहने क्या कहने, मेहरबानी से सारे जवाब दिया करें। देखे आप जिए, अच्छा देखे माशाल्लाह चेहरे मेरे कुछ कुछ शनासा भी बैठे हुए हैं। एक चीज मैं महसूस कर रहा हूँ, मैं दिल में रख के ले जाऊं तो अच्छा नहीं लगता कि आज इस मजमे में नारा हैदरी तो लग रहा है लेकिन सारे मोमिन या अली नहीं कह रहे। इसमें मुझे नहीं पता कोई मट्टी का रौल है। कुछ बंदे तो या अली इसलिए नहीं कहते कि मेरे नाल आले जो आंख ले, अपने हिस्से का कुरान खुद खत्म किया करो। सारे जवाब देंगे आप। ओहो जी बिस्म अल्लाह हु अकबर। या रसूल अल्लाह मुश्तरका। सारे जवाब देंगे आप। खुश नसीब हो उठ उठ के नारे लगाया करो ताकि जमाने को पता चल जाए ये माड़े मिस्कीन होंगे लेकिन करम अल्लाह का जितना इस मजहब पे है किसी और पे है ही नहीं। हमें अपने मुर्शदों की इज्जत कराने के लिए असम्बलियों के सहारे नहीं। ओए होए हो क्या कहने क्या कहने, आप जिए। ओ हो लिहाजा मेरी अपील है, मैं दोस्ताना माहौल में कह रहा हूं कि इस महफिल पाक में आने का रिवाज डालो। ये जो सहाबा के बार का इशू खड़ा करके कभी असेंबली की चौखट पे सजदे करते हैं, कभी सेनेट के मेंबरों को जाके झुकते हैं, ये मदद सेनेट और कौमी असेंबली के मेंबरों से वो मांग रहे हैं जो कहते थे अल्लाह के अलावा किसी से मदद मांग। और मैं मिंबर पे ऐलान कर रहा हूं कि दोस्तों अहले इस्लाम भाई मेरी बात अगर सुन रहे हैं,
ये सहाबा किबार का नाम इस्तेमाल किया जा रहा कि जी सहाबा किबार की अगर को तोहीन करे, पहली बात तो ये है कि कानून अधूरा पास किया गया है। हमारे कायदीन ने, हमारे उलमा ने क्यों इसे कबूल नहीं किया? हमें तोहीन सहाबा पे हमें कोई इशू नहीं है, बिल्कुल खतर नहीं है, लेकिन हम सिर्फ ये चाहते हैं कि सहाबा की तशरीह कर दी जाए कि किस किस सहाबी की तोहीन। अगर कहो जी हर सहाबी की तोहीन जुर्म है, फिर कुरान की मुखालफत होगी, इसलिए कि कुरान में अगर सारे सहाबी सहाबी होते तो फिर अल्लाह सूरह मुनाफिकून के इनके लिए नाज़िल कर रहा। मेहरबानी सर, हमसे आप इज्जत करवाएं, हम इज्जत करना, हम तो मिस्कीन लोग हैं, हम तो माड़े लोग हैं, लेकिन खुदारा खुदारा आप अगर इस तरह का कानून बना के इस मुल्क पे मुसल्लत कर देंगे तो अगर कोई झूठी गवाहियां, जाहिर है मेरा ख्याल है इस मुल्क के पानियों का सर वो 3000 ते कचहरी बंदे खलोते होंगे ने अंगूठा लान, एडा करमा वाला मुल्क है। मौलवी जी आपने सिर्फ झूठे गवाहों के रेट बढ़ाए हैं। और एक मैं फिक्रा कहने लगा हूं, ये सहाबा सहाबा के नारे लगाने वाले मैं कुरान सर पे रख के कह सकता हूं, ये खुद चाहते हैं कि सहाबियों की तोहीन होती रहे ताकि इनकी दुकानें चलती रहें। मगर ना आज तक ये मुल्क, ये मुसलमान इसी मुल्क के नहीं थे? मुझे बताएं, मछियाना का मुझे नहीं पता, कुर्ब जवार के चेहरे भी तो बैठे हुए, क्या 22 रजब की नियादें शिया घरों की तरह अहले सुन्नत के घरों में नहीं पकती? वो कुंडों की नियाज मैं को वीजा लो आके आया यार, बताएं मुझे, बोल के बताओ, क्या कुंडों की नियादें नहीं पकती? एवं 8-9 साल हो ने, इधर रजब का चांद चढ़ता है, मीडिया सोशल मीडिया पे शुरू हो जाता है, ये एक कबीला मखसूस है जो नासबी कबीला है, ये जो सहाबा का इशू असेंबली में उठाए फिर रहे हैं ना, इनमें से कोई भी या रसूल अल्लाह का कायल नहीं है। मेरी ताईद करो यार, आप हैरान हो के मुझे देख रहे हो, इनमें कोई भी 12 मिलाद के जुलूस को जायज नहीं समझता। मेरे अहले सुन्नत भाइयों की आंखें खुल जानी चाहिए, ये सिर्फ मजलसों को बैन नहीं करेंगे, इना तुहाडे मिलाद भी नहीं जे होण देने। कोई नहीं बताता ना मीडिया पे ना मजलसों में, बंदे समझते हैं जी अहले सुन्नत ने बिल पेश की है। वो अहले सुन्नत और शिया ये तो एक ही नदी के किनारे हैं, एक ही आसमां के तारे हैं, एक ही गुलशन के फूल हैं, क्योंकि दोनों आशिक़े रसूल हैं। ये वो कबीला है जिन्हें दे हाथ होर कोई शह नहीं आई। ज़ियाउल हक के दौर से उदो इन्हों के ताल्लुक ओदे नाल जे ठीक नहीं तो किदे नाल होने सर। इन्होंने कानून बना लिया, सहाबा किराम की तौहीन की सजा 3 साल होगी, हूँ अपनी गल तो रह ही नहीं, तिना नू भी छड़ गए। और अब कहा नहीं जी ये 3 भी थोड़ा है जी, 3 भी थोड़ा है, हाँ जी नहीं जी सजा उम्र कैद, असी आंदे ना उम्र कैद, इन्हें साड़ी जान खा लेनी। मैं आज साउंड पे मैं कोई बैठक में बातें कर रहा हूं, मैं कोई ड्राइंग रूम में बात कर रहा हूं। आप याद रखें रूटीन के वाकयात मेंबर पे एक मौलाना आके पढ़ के चला जाए ये और बात है, लेकिन वक्त की बात ऐसे वक्त में करना सिर्फ आपकी दुआओं की वजह से मालिक तौफीक देते। आपको अंदाजा नहीं है कितने हमारे मसाइल है, कितनी रुट करूंगा, मेरे ख्याल है 7 जिले थे मेरे हूं भी बंद ने, तो जे मैं खैबर खंदक पढ़ के टुर जावा पाबंदी कोई ना हो, लेकिन वक्त की बात करनी और तरीके से करनी, वजाहत भी नहीं करनी, क्योंकि एक तो वक्त नहीं है, दूसरा वक्त नहीं है, लेकिन मैसेज भी बच्चों देने, वो मैं मैसेज दे रहा हूं कि दुनिया सुन ले। आप मेरी जान बैठ जाए यार, जल्दी बैठ जाए, तशरीफ रख लो, बहुत शुक्रिया। बंदे ये समझते हैं कि जनाब सिर्फ शिया जो है ना
वही एहतजाज कर रहे हैं इस कानून के खिलाफ 2023 की इस आईनी तरमीम के बारे में। इससे पहले 1.5 साल पहले पंजाब में भी ये हरकत हो चुकी है, पंजाब असम्बली में चौधरी परवेज आपके इलाही साहब ये स्पीकर थे, ये थोड़े गुजरात का वाह चौधरी है जिदिया टुटिया हड्डियां बायोडीन नाल जुड़ गई सब। मेरी बात आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ। तो चौधरी परवेज इलाही जब स्पीकर थे, इमरान खान का दौर था, तब भी जंग के MPA साहब ने एक करारदाद इसी तरह की पेश की थी और परवेज इलाही साहब ने उनका बड़ा साथ दिया और MPA से कहा कि हम गुनाहगार लोग हैं यार, जट बंदे हैं, सारी ज़िंदगी इस्लाम लिए कुछ कर नहीं सके, ये हमें अल्लाह ने मौका दिया। और मौका क्या दिया कि जिमें सहाबी रजी अल्लाह ने उनजे हुसैन नु भी रजी अल्लाह, ओए हमने तुम्हें MPA MNA साहबान हमने तुम्हें वोट दिए थे नालियां गलियां बनाने के लिए, तुम दीन बनाने बैठ गए। मेरी बोलो यार, मेरी बात पर ध्यान क्यों नहीं दे रहा, जवाब देंगे नारे खाओ। और उस वक्त मेरी बात आप तक पहुंच रही है, उस वक्त इन्होंने करारदाद ये पास की थी कि जैसे सहाबा किराम को रजी अल्लाह कहा जाता है ना, वैसे इमाम हुसैन को भी रजी अल्लाह कहा जाए। मैंने तब भी मिन्नत की थी डेरे के नौकर में और वेड़े के बेटे में फर्क रखना चाहिए, लेकिन इन्होंने जनाब करारदाद पास करवा ली, कहने जी जैसे खैर वक्त नहीं है, कानून वो भी नहीं बन सका क्योंकि सूबे की करारदाद मजल से नाम ही बाखबरी का है। आपके जहनों में ये चीजें होनी चाहिए, करारदाद MPA मंजूर कर भी दे लेकिन कानून तब बनता है जब गवर्नर दस्तखत कर दे। 2.25 साल हो गए ने करारदाद पास कर ली थी कि जी सहाबियों की तरह हुसैन भी रजी अल्लाह, कानून तब बनता जब गवर्नर हुसैन बादशाह तेरे क्या कहने, मालका ने गवर्नर ही इन्हें को बदल छड़े किसी नु याद ही ना रह गए। और अब भी साई कर्म करेंगे, तब क्या था जी जैसे अजाब रजी अल्लाह है वैसे औलाद मोहम्मद भी रजी अल्लाह, औलाद मोहम्मद के बेटे कुरान के हिसाब से हसन और हुसैन रसूल के बेटे हैं, ये कोई भी इनका दानश्वर मौलवी इनकार करने की पोजीशन में नहीं, जैसे सहाबा रजी अल्लाह वैसे औलाद बेटे भी रजी अल्लाह। मेरे ख्याल है दो उस वाक्य के 2 दिन करारदाद के बाद करबला गामे शाह में मेरा खिताब था, मैंने वहाँ पर ये बात कही, वक्त ज़्यादा हो रहा है जल्दी जल्दी मैं शेयर कर लूँ आपसे। मैंने कहा जी मेहरबानी जी आपकी मोहब्बत है, मैंने कहा जी चौधरी परवेज इलाही साहब आपका बेटा मुनस इलाही मॉडर्न है, क्लीन शेव है, उस ज़माने में ये इमरान काबीना में मुनस विफाकी मिनिस्टर था। मैंने कहा जी पढ़ा लिखा भी है और पढ़े लिखे बच्चे कुछ जातों शातों पर कोई एडा यकीन अब मॉडर्न बच्चे नहीं करते, लेकिन आपका बेटा इतना पढ़ा लिखा हो के फिर आपकी तरह चौधरी मुनस इलाही लिखते, एक बंदा भी पीछे रह गया। सरकार तुसी फ्रंट ते हो, सुभान अल्लाह नहीं ते इन्ना लिल्ला पढ़ते रहो मैं टुर जा, लेकिन शर्माते नहीं है आप, निखरे निथरे लोग हो। बात मैं वो करने लगा हूं जो तेरी पंचायतों में तुझे काम देगी, बिरादरियों वाले बंदे आप भी बैठे हुए, वो क्यों चौधरी से कहते जी बेटा जो चौधरी परवेज लाइक है तो चौधरी मुंह सिलाई चौधरी तो लिखेगा क्योंकि बेटा चौधरियों का। मैंने गामेशा में कहा था हद हो गई है, और चौधरियों के बेटे चौधरी होते हैं और सल्लल्लाह के बेटे क्या कहने क्या कहने क्या कहने आप जिए। लिहाजा गुफ्तगू मैं तमाम कर रहा हूँ, फिर कभी मौका मिला बातें बहुत सी हो सकती हैं, मैं ये गलतफहमी मुसलमानों के बच्चों की दूर कर रहा हूँ क्योंकि बुजुर्ग जिथे लग गए ने इन्हां बुजुर्गां इत्थे ही रहने। हमारी गुफ्तगू कॉलेजों में यूनिवर्सिटियों में जाने वाले बच्चों से, और मैं मुसलमानों से ये भी कहता फिर रहा हूँ कि ये मजलसों के दरवाजे खुले हुए हैं, हम आपके भाई हैं, हम जब ज़ियाउल्लाह के दौर में काफिर होते थे ना, ओ यार इस मुल्क में देखो क्या से क्या नहीं हो जाता, ज़िया मार्शल्लाह में शिया काफिर काफिर काफिर, ओ अल्लाह के घरों में थमाले मौलवी डालते थे। ज़िया दौर गया
मालिक ही ले गए, वगरना वो तो क्या उसे कहते हैं वो तो हो चुका था ताजीज, उसने रहने ही रहना था। उसके बाद दूसरा मार्शाला कुछ सालों के बाद अदील मुशर्रफ साहब का है, ज़ियाद दौर में शिया काफिर थे, मुशर्रफ ने इख्तदार संभालते ही इन शियों को काफिर कहने वाले मौलवियों को इस्लामाबाद बुला के कहा लिखो शिया मुसलमान है, हाय हाय हाय। और इन किबले काबू ने लिख दिया, ये है नहीं जो भी लिख दिया शिया मुसलमान। ओ चंदो हमें दोबारा कलमा तो पढ़ा लेते, होय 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 क्या ड्रामे रचाते हो इस मुल्क में, क्या ड्रामे कर रहे हो इस मुल्क में। मैं कलीजर की बात करके मेंबर अपने भाइयों को दे रहा हूं, ये सहाबा किबार वाला इशू जो है ना, हमारा अंदर मुतमैन है। इन मौलवियों ने फायदा क्या उठाया आपकी धड़ेबंदियों से, आपके ग्रुपों से, ये मेरे बंदे हाथ है, अपने फासले आप भी कम करें। बिरादरियां बाइज्जत वही रहती हैं कि आपस में लाख इख्तलाफ हो, अगर कोई बाहर से आ जाए वो इकट्ठे नजर आते। आप यार कमाल सियाने लोग हैं। इन मौलवियों ने पता क्या समझा कि ये मुख्तलिफ क़ियादतों शियादतों में बढ़ चुकी हैं, और जब कौमें तकसीम हो जाए ना तो वो कमजोर हो जाती हैं। ओए हम कमजोर होंगे, हुसैन तो कमजोर नहीं है। लिहाजा हुसैन की दी हुई कुर्बानियों का फैज, मैं ये कहने की पोजीशन में हूं कि जनाब तलबा और तालिबात के जहनों में ये बिठा रहे हैं कि शायद शिया सहाबा की इज्जत नहीं करते। सदर साहब ने साइन तो पता नहीं करने हैं या नहीं करने, वो तो मामला चल रहा है। मेरी इन मौलवियों से अपील है रौला मुकाओ, साड़ी जान छोड़ो, एक ही दिन बैठ के ना हमें बुजुर्गों की फहरिस्त दे दो। ओए हो पता नहीं कौन समझता है या कौन, अल्लाह करे आप समझ जाए, अल्लाह करे आप ध्यान दे जाए। हमें एक बात बहुत गहरी है, मेरी जान मेरी तरफ देख, बात बहुत बारीक है, बारीक से बारीक है, गहरी से गहरी, लेकिन मैं मुतमैन हूं कि आप मालिकों की तौफीक आपने करीब आ जाना। ओए हमें एक ही दफा फहरिस्त दे दो, हम इज्जत करने का मूड बनाते हैं और आप आगे से बंदा बदल जाते हैं। ओहो ये 2 साल पहले कराची में क्या हुआ था, हम ये समझते थे कि रजी अल्लाह अगर नाम के साथ लिखा हो ना तो फिर उसकी इज्जत वाजिब है, हम सादे लोग ही यार, हम यही समझते थे। इन्हें बंदा बदल ले, 20,000 बंदा सड़कां थे, अमीर यजीद रजी अल्लाह ताला अन्हु, मुझे कराची से, मैं बैरून मुल्क था उस उन दिनों मजालिस में, बच्चों ने फोन किया जी ये कोई यजीद को रजी अल्लाह अमीर कहते बैनर उठा के मुसलमान और यजीद की तारीफ में तकरीरें, और क़यादत वो मौलवी कर रहा था जो हर महीने चांद चढ़ाता था। कोई गल नहीं, खैर है, इन्ना भी ठीक है, गरीब आदमी जिंदगी में एक दफा चांद चढ़ा देना, बंदे उसके बच्चों को माफ नहीं करते। वो हर महीने चांद चढ़ाता था सरकार, उसने क़यादत की, बच्चों ने मुझसे फ़ोन पे कहा रजी साहब आप वक्त की बात करते हैं, हालात हाजरा की बात करते हैं, हमने आपको ख़बर देनी थी कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में, कराची जैसे शहर में, यजीद की हिमायत में बंदे नारे लगाते, अमीर यजीद कहते, सैयदाना यजीद कहते, रजी अल्लाह कहते, सड़कों पे निकले में। मैंने कहा इसमें परेशान होने वाली ज़रूरत नहीं है, औलाद को हक होता है, वो जब चाहें अब्बे की बात कर ले। कहाँ हैं आप यार, आप फ्रंट वाले तो बोले मेरे साथ। लिहाजा बात मैंने ख़त्म कर दी, मैं आज मिंबर पे मुछियाना की ये सालाना मजलिस में कह रहा हूँ कि जितनी इज्जत सहाबा की हमने की है ना,
हाँ ये सच है कि हमने सहाबा के नाम पे चंदे नहीं मांगे, वगरना इशू बड़ा कमाल। अब ये जो कानून बनवाते फिर रहे हैं उसमें क्या है कि पिंड पिंड की लड़ाइयाँ शुरू कर दो। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह आगे जी। लो जी यासिर मेरे बहुत ही प्यारे जाकिर अदील पहले से है, मैं सोजी ले आ नहीं सकिया, बात क्लोज कर रहा हूँ। मालिक मेरे इन साहिबान मेंबर जाकिरीन को यासिर अदील तुहाड़ियां तरदां दा स्वाद ही बड़ा है। शिया मजलसां च मौलवी सिर्फ बरकत लई रखदे ने, लेकिन बरकत मेरी तरफ देखें, ये तो इंतजामी मराहिल होते रहेंगे। अब ध्यान दें मैंने क्या कहा है कि जितनी इज्जत सहाबियों की शियों ने की है ना, हमने सहाबा के नाम पे चंदे नहीं मांगे। चालाक हम होते तो हम भी सहाबा का नाम लेके असी भी कोई निकिया मोटिया लड़ाइयाँ, क्योंकि कुछ माड़े मिसकीन सहाबी साढ़े वाल भी हैं। अगर नहीं है तो मैं सहाबा के इन दानश्वर वकीलों से पूछना चाहता हूँ, आप अपने बच्चों को असेंबलियों के मैटर में ये क्यों नहीं लिख के देते कि नबी के प्यारे सहाबी अबू जर गफारी का कातिल कौन था, नबी के प्यारे सहाबी हमारे यासिर का कातिल कौन था? आप क्यों नहीं बताते कि नबी के सहाबी हजरत अबू बकर रजी अल्लाह के बेटे हजरत मोहम्मद इब्न अबू बकर को गधे की खाल में सी के जिंदा जलाने वाला कौन था? कितनी अजीब बात है, कातिल भी रजी अल्लाह। बस खत्म हो गई बात, मेहरबानी सर मेहरबानी सर आखिरी बात कर रहा हूं। जितनी इज्जत सहाबा की हमने की है मेरी ताईद कर दो, आपकी खामोशी से गलत फहमियां बढ़ती हैं। जितनी इज्जत हमने सहाबा के नाम पे आज तक कोई लड़ाई नहीं लड़ी, क्योंकि हमें पता है सहाबा के बाहर खुद भी लड़ाइयों से एहतियात करते थे, वो अमन की बात करते थे। हूँ भी स्वाद मैं ही नहीं, लेकिन आप यार सहाबा के बार जैसी बुजुर्ग हस्तियों का नाम लेके एक कौम को दीवार के साथ लगाना चाह रहे? वैसे मुल्क में मुजरमों को सफाई का हक होता है, हमें इतना भी हक नहीं दे रहे? मैं कोई बैठक या ड्राइंग रूम में कह रहा हूं, कैमरे के सामने कह रहा हूं, जितनी इज्जत शियों ने की है तेरा कोई मजहब नहीं कर सका। आप चुप रहेंगे मुझे दुख होगा, ये दलील है इज्जत सहाबा की कि शिया मर सकता है, यजीद को रजी अल्लाह नहीं कह सकता। क्या कहने क्या कहने क्या कहने, बात खत्म हो गई। लेकिन जितनी बातें अभी तक मैंने की हैं उन सारियां तो गहरी गल अब करनी है। हमसे पूछो कि तुम यजीद को रजी अल्लाह क्यों नहीं कहते, हम जवाब दें ताकि तौहीन सहाबा वाला इल्ज़ाम क्लियर हो जाए। और पंचायतों में छोटी छोटी बातों से नतीजे लेते हो तो अल्लाह करे हो बात, हो सकता है पांच बंदे जहनी तौर पे मेरी बात समझ लें, दस हो सकता है सारा पिंडाल ही समझ ले, तो जो गुजरात वाले ने समझ नहीं तो वजीरस्तानी समझनी है, समझनी तो आपने ही है। हम शियों से पूछो ना कि तुम यजीद को रजी अल्लाह क्यों नहीं कहते, और हमारा जहन इजाजत नहीं देता कि जिस मुल्क में हजरत अबू बकर भी रजी अल्लाह हो। मैंने पहले कहा था कि अल्लाह जाने कौन समझता है, और जिस वो जो इस्लामी मौलाना सरकार सोचे एक इस्लामी मौलाना मस्जिद में बैठ के मुसलमानों के मजमा में सहाबी रसूल मैं अदब से बात कर रहा हूँ हजरत अबू बकर का नाम लेता है और साथ कहता है रजी अल्लाह ताला अनहो, त्रीजे दिन तीसरे दिन वही मौलवी उन्हीं मुसलमानों में खैर है हजरत यजीद रजी अल्लाह। वो शिया दुश्मनी में कहाँ जा रहे हो, यजीद को लानतुल्लाह कह के ना चंगे चंगे रजी अल्लाह बचा लो। सहाबा का बहुत एहतराम है, खत्म होगी मदर, लेकिन चालाकियां ना करो। एक फिक्रा मुझे कहना है, सहाबी आर्श पे भी बैठ जाए वो नौकर मोहम्मद का है, हुसैन मट्टी पे भी बैठा रहे वो बेटा मोहम्मद का है।
मैं इन्हीं कलिमात के साथ गुफ्तगु ख़त्म कर रहा हूँ। मालिक आपको हमेशा सेहत वाली ज़िंदगी दे, मेरे वतन पे अल्लाह अपनी रहमत नाजिल फरमाए और मुसलमानों को अल्लाह मिल बैठने की तौफीक अता फरमाए। बानियान के और अच्छा बजादारों के रिस्क में इज्जत में मेरा मालिक इजाफा फरमाए। सपुर्दम बखुदा या अली मदद।